गुड मॉर्निंग बच्चों, SVM सीनियर सेकेंडरी स्कूल की ऑनलाइन क्लास में आपका स्वागत है। आज हम क्लास UKG सब्जेक्ट अपना इंग्लिश है और टॉपिक रहेगा साउंड ऑफ ओ। आज अपने साउंड ऑफ ओ करेंगे। साउंड ऑफ ए, ई, आई पहले हमने कर ली है, तो इसमें मैं यहाँ लिख रही हूँ C, D, G, H, N, P और यहाँ मैंने लिखा O, T। इनको क्या करना, जोड़ना है। ये C, O, T, तो क्या बन गया ये C, O, T, C, O, T, C, O, T, कोट, C, O, T, कोट। इसके बाद D को O, T से मिलाना है, D, O, T। यहाँ मैंने लिखा D, O, T, D, O, T, डॉट, D, O, T, डॉट, D, O, T, डॉट। इसके बाद G को O, T से मिलाया तो क्या बनेगा G, O, T, G, O, T, G, O, T, गोट, G, O, T, गोट। इसके बाद H को O, T से मिलाया तो क्या बनेगा H, O, T, H, O, T, होट, H, O, T, होट, H, O, T, होट। इसके बाद N को O, T से मिलाया तो क्या बनेगा N, O, T, N, O, T, N, O, T, नोट, N, O, T, नोट। इसके बाद P को O, T से मिलाया तो क्या बनेगा P, O, T, P, O, T, पोट, P, O, T, पोट, P, O, T, पोट। एक बार दोबारा देखो बच्चों, C को किससे मिलाया O और T को, तो क्या बनेगा C, O, T, कोट, C, O, T, कोट, C, O, T, कोट, C, O, T, कोट। इसके बाद D को O, T से मिलाया तो क्या बनेगा D, O, T, डॉट, D, O, T, डॉट, D, O, T, डॉट, D, O, T, डॉट। इसके बाद G को किससे मिलाया O, T से तो क्या बनेगा G, O, T, गोट, G, O, T, गोट, G, O, T, गोट, G, O, T, गोट। इसके बाद H को किससे मिलाया O, T से तो क्या बनेगा H, O, T, होट, H, O, T, होट, H, O, T, होट। इसके बाद N को किससे मिलाया O, T से तो क्या बनेगा N, O, T, नोट, N, O, T, नोट, N, O, T, नोट, N, O, T, नोट। इसके बाद P को O, T से मिलाया तो क्या बनेगा P, O, T, पोट, P, O, T, पोट, P, O, T, पोट, P, O, T, पोट। तो बच्चों आप अपनी नोटबुक में सुंदर सुंदर राइटिंग में बोल बोल के कैसे कोट, डॉट, गोट, होट, नोट, पोट ऐसे बोल बोल के लिखोगे, सुंदर सुंदर राइटिंग में लिखोगे और इनको याद भी करोगे। ठीक है बच्चों, धन्यवाद।